Welcome back, friend. Hope everybody fit and fine. So today we will continue our chapter number 4, manage student devices and data representation. Right, student, we have in the last session number 3. Session 3 complete हो जाने के बाद हमारा chapter number 4 complete हो जाएगा. Right? So let's start our lecture. The topic number 1 is data representation into computer memory. Right? Student, we all know the computer understand machine language, right? Machine language, that means what? Binary language, right? Binary means 0 and 1. जो भी उसका form है, जो भी उसको समझ में आता है, वो language के अंदर convert करेगा, right? आप जो भी set of instruction computer को दोगे, उसको पता नहीं चलेगा कि आपने क्या input दिया है, आप क्या memory के अंदर store कर रहे हो, वो क्या करेगा, उसको binary coded language के अंदर convert करेगा, right? Computer understand only two stages. On and off. On is equal to 1 and off is equal to 0. Right? Student, example ke andar aa sakta hai. Example regarding question. Anything feed into the computer get converted into series of 0 and 1. This is called a binary coded language. Student, aapko pata hai, already maine aapko bata diya ki aap jo bhi instruction doge, wo usko kya karega, binary coded ke andar convert. Understood? Binary coded, that means 0 and 1. Right? Next is binary number system. तो student, जब भी वो conversation होता है binary coded के अंदर, तो वो conversation कैसे होता है वो हम देखते हैं, right? उसके regarding थोड़े step है, simple example है, वो आपको पता चल जाएगा. Already आपने maths में किया होगा binary को decimal में convert, decimal to binary, octal to binary, binary to octal, hexadecimal, right? So ये conversation है maths के regarding है, हम उसमें deep में तो जाएंगे नहीं. Simple example है, वो मैं आपको explain करूँगा, right? First one is, it is based on a two digit, namely 0 and 1, right? आपको पता है कि binary language कौन से number पे work करता है, 0 and 1, right? It is also called as base 2 number system. The digit 0 and 1 used in a binary system are called binary digit, right? So, student, मैंने यहाँ पे images रखा हुआ है, वहाँ पे decimal number, decimal that means what? कि जो user को पता है, हमें पता है, ये जो नंबर है वो डेसिमल फॉर्म में. आप मान लीजिए कि मैं कंप्यूटर में वर्क कर रहा हूं, एट दैट टाइम मैंने कीबोर्ड से 10 प्रेस किया, बट 10 प्रेस करता हूं तो कंप्यूटर को नहीं पता चलेगा कि 10 यूजर ने ये इनपुट दिया, राइट? तो वो क्या करेगा, जो भी मैंने नंबर प्रेस किया है उसको क्या करेगा, वो बाइनरी कोडेड के अंदर उसको कन्वर्ट करेगा, राइट? तो बाइनरी कोडेड के अंदर उसको कन्वर्ट करेगा और तभी पता चलेगा कि यूजर ने क्या इनपुट दिया है. अंडरस्टूड? Right? Next is, see, और यहाँ पे उसका hexadecimal form है, जो base 16 है उसका, right? Hexadecimal form के अंदर क्या आता है? 0 to 9 और A to F, right? Student MCQ के अंदर आ सकता है, तो आपको पता होना चाहिए, right? Next is, okay, decimal number to binary number, right? यहाँ पे decimal number को binary number में convert किया है. मान लीजिए कि मैंने अगर कीबोर्ड से 3 प्रेस किया, तो 3 प्रेस करोगा तो कंप्यूटर को पता चलेगा नहीं, तो वो क्या करेगा, उसको बाइनरी कोडेड के अंदर कन्वर्ट करेगा. तो बाइनरी कोडेड के अंदर कन्वर्ट करने से उसको क्या मिलेगा, उसको कुछ ऐसा फॉर्म मिलेगा 0011, राइट? सी, हमने ऑलरेडी एक इमेजेस देखा है, वहां पे ऑलरेडी कोड है, राइट? उसका बाइनरी कन्वर्जन है. सी, अगर मैं 3 प्रेस करूंगा तो क्या मिलेगा उसको, 0011, राइट? तो उसका जो फॉर्म है बाइनरी फॉर्म में, वो फॉर्म में वो कैसे कन्वर्ट करता है उसको हम देखते हैं, राइट? Since the computer does not understand the number system which we are using, so that some mechanism is provided to convert into decimal number type by using the binary number system, right? See, the word is we are using, that means जो हमें पता है, जो हमें अंडरस्टैंड होता है, वो लैंग्वेज कौन सी है, जो दैट इज मेरे पास नंबर फॉर्म में, मैं कीबोर्ड से 3 प्रेस करता हूं, वो मुझे पता है, राइट? कंप्यूटर को पता नहीं चलेगा, तो वो क्या करेगा, उसको बाइनरी फॉर्म के अंदर कन्वर्ट करेगा, राइट? यहां पे एग्जांपल दिया हुआ है, 3 को हम लोगों ने बाइनरी के अंदर कन्वर्ट किया. सी द एग्जांपल, सी द नेक्स्ट एग्जांपल, यहां पे 8 नंबर है, 8 को उन लोगों ने बाइनरी फॉर्म के अंदर कैसे कन्वर्ट किया है, उसके रिगार्डिंग टू स्टेप है. फर्स्ट कौन सा, डिवाइड द डेसिमल नंबर कंटीन्यूअसली बाय 2 यूनिट, डिवीजन इज नो लॉन्गर पॉसिबल, राइट? जो भी आपकी डेसिमल वैल्यू है उसको 2 से आपको डिवाइड करना है, राइट? राइट डाउन द रिमाइंडर ऑन द राइट कॉर्नर, जो भी उसका रिमाइंडर मिलेगा वो आपको राइट साइड पे डिस्प्ले करना है, आपको राइट साइड पे लिखना है, राइट?
step number 2, return the reminder from bottom to top, get your answer, right? जो भी आपका reminder मिलेगा उसको bottom से आपको top, bottom से top को उसको लिखना है, right? तो वो जो मिलेगा वो आपको binary coded answer मिलेगा. Understood? See, the example over here, मैंने 8 number को divide किया हुआ है 2 से, right? तो 2 4s are 8. Understood? 2 4s are 8, that means reminder is 0, right? 4, 2 2s are 4, right? Reminder is 0, right? अभी 2, 2 1s are 2, right? Reminder is 0. Understood? Already आपने maths में किया हुआ है, आपको पता ही होगा, right? तो जो भी हमारा reminder आया है, उसको हमें कैसे लिखना है? Bottom to top, that means 1, 0, 0 and 0. Understood? See, the already हमारे पास images हैं, उसमें 8 का 8 number अगर decimal में press करता हूँ, तो answer ये मिलता है कि नहीं, वो हम देखते हैं. See, 8, 1000 decimal. Understood? कैसे convert होता है? Right? अभी हम देखते हैं binary को decimal में कैसे convert करते हैं. पहले decimal को binary देख लें, अभी binary को decimal में कैसे convert करते हैं, वो देखते हैं. A decimal number can be converted into equivalent binary by successfully dividing into dividing it by the base 2, right? अभी 1010 binary number है, उसको हम देखते हैं उसका answer क्या है. See, हमारे पास already table है 1010. See, 1010, that means उसका क्या answer आएगा? Decimal type, right? तो अभी 1010 को वो decimal form में कैसे convert करते हैं? Right? ये 10 number, that means कौन? User को पता है कि user ने 10 place किया, right? तो अभी 1010 को वो लोग decimal में कैसे convert करते हैं? वो देखते हैं. वो भी simple method है, आपको देख के पता चल जाएगा. 1010, right? अभी उसका base भी 2 है, 2 से उसको multiply करना है, right? और उसको divide करना है. See, 1 multiply 2 raised to 3, 3 8 0 1 2 and 3, right? 1 multiply 2 raised to 3 plus 0 multiply 2 raised to 2, 1 multiply 2 raised to 1, 0 multiply 2 raised to 0, right? अभी आपको ये function, ये जो calculation है उसको perform करना है, उसके बाद ये perform करना है, उसके बाद ये और उसके बाद ये, right? 2 divided by 2 multi 2 into 2 means 4, 2 raised to 1 into 2 and 2 raised to 0 into 1, right? अभी उसका answer मिल जाएगा आपको 10. सिंपल कन्वर्जन है, आपको मैथ्स में पीआई होगा तो आपको पता चल जाएगा, राइट? नेक्स्ट इज अदर नंबर सिस्टम, राइट? स्टूडेंट, अदर नंबर सिस्टम में ऑलरेडी स्टार्टिंग में बोल दिया बाइनरी, डेसिमल, ऑक्टल, हेक्सा, राइट? तो अदर नंबर सिस्टम में मैंने जितनी नंबर सिस्टम आपको बताई है टेक्स्ट बुक में है, एक्स्ट्रा भी उस पे ध्यान मत देना. जितने मैंने प्रैक्टिकल और थ्योरी एग्जाम के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपको बता दिया. हमें सिर्फ उसका, हमें सिर्फ इतना ही समझना है कि आप जो भी इंस्ट्रक्शन देते हो वो कैसे कन्वर्ट होता है और उसकी प्रोसेस क्या है, राइट? उसको डीप में जाने का कोई भी नहीं है, राइट? सी, फर्स्ट वन इज देयर थ्री अदर टाइप्स ऑफ नंबर सिस्टम. फर्स्ट वन इज डेसिमल, ऑक्टल एंड हेक्सा, राइट? ऑक्टल इज इनटू 10, सॉरी, डेसिमल बेस इनटू 10, ऑक्टल बेस इनटू 8 एंड हेक्साडेसिमल बेस इनटू 16, right? मैंने already आपको बता दिया है, exam के अंदर आ सकता है, hexadecimal के अंदर 0 to 9 और A to F. Understood? Next is character representation. In computer memory, character are represented using byte pattern. Group of 7, 8, 16 and 32 bits can use to represent each character. This historically 7-bit American standard code for information interchange ASCII code, 8-bit American National Standard Institute ANSI code, and extended binary coded decimal interchange using EBC DIC were used. Right? आप जो भी conversion use करते हो, वो यही, ये जो हमारा standard form है, ये जो institute है, वही उन लोगों ने ये form generate किया है. कौन-कौन से जन? ASCII code generate किया है, ANSI code generate किया है, और extended binary code decimal interchange भी उन लोगों ने table form generate किया है, right? आप textbook के अंदर already उन लोगों ने table दिखाया है आपको, binary decimal वाला, और Unicode का भी table form आपको textbook के अंदर है. मैं already मेरे पास मैंने snapshot already रखा हुआ है, आपको display कर रहा हूँ, right? Presently, Unicode scheme is used to represent character into the computer memory.
Unicode is also compatible with the other coding scheme like ASCII and ANSI. Unicode use enter 16 to 32 bit to represent a character. The 60 Unicode scheme allows the 65,536, that means 64K unique pattern. The latest Unicode standard 32 bit can represent more than 1 lakh character in a Unicode pattern, right? The student, ये कुछ उन लोगों का core form है जो भी उन लोगों ने structure design किया है ANSI का, ANSI code का, ASCII code का और जो extended binary code decimal interchange है उसका उन लोगों ने table form भी create किया है. See, MCQ के अंदर आ सकता है इन लोगों के full form, right? ANSI that means American Standard Code for Interchange. ANSI that means American National Standards Institute. And EBCDIC that means Extended Binary Coded Decimal Interchange. Right? Next is C. Character represented into ASCII. Right? आप जो भी symbol, जो भी decimal value को आप keyboard से place करोगे, that means मैं symbol 7 place करता हूँ keyboard से, तो उसको decimal form दिया होगा, that means keyboard से हम 55 place कर रहे हैं और उसका binary digit दिया होगा, ये binary form है total, right? आप जो भी symbol का use करोगे, @a, b, c, जो भी हो, जो भी use करोगे, उसका form उन लोगों ने यहाँ पे display किया, binary में convert किया है, उसको decimal में convert किया है, उसको binary form में convert किया है. Right? और Unicode है that means जो हम special character का use करते हैं keyboard में, बहुत सारे special character हैं, वो जो भी special character का हम लोग use करते हैं उसका भी उन लोगों ने Unicode conversion यहाँ पे display किया है, right? तो student ये जो भी format है ये format computer के अंदर conversion के लिए use होता है, right? Next is already textbook के अंदर है, आप textbook को भी open करके अच्छी तरह उसको देख सकते हो, पढ़ सकते हो, right? MCQ के अंदर student आते हैं, इसमें से किसी का भी binary form, किसी का भी decimal form आ सकता है, right? तो ध्यान से देख लेना, MCQ regarding बहुत actually regarding important topic है, right? ये table actually important, right? इसमें से वो लोग MCQ निकाल सकते हैं, right? Next is image representation into computer memory. Image representation into a computer memory, it's called a digital image, as the image is converted into sequence of 0 and 1 into the computer memory, right? आप जब भी computer के अंदर कोई भी image को store करोगे, वो image के form में नहीं convert होगा, right? वो image के form में store नहीं होगा, वो भी क्या होगा? उसकी जो language है, machine language 0 and 1 form में, उसके अंदर ही convert होगा और computer के अंदर store होगा. There are various ways of storing image into computer memory. The vector image represent the raster image representation are mainly used .bmp, .jpg, .png, .gif and .timff, right? ये सारे image के format हैं, right? जो भी image होगा वो क्या? वो तो शायद vector image होगा या फिर raster image होगा. पर जो भी इमेज होगा वो इमेज को आपको कंप्यूटर के अंदर स्टोर करना है तो उसको ऑब्वियसली कन्वर्ट करना ही पड़ेगा और कन्वर्ट करके ही आप उसको स्टोर कर सकते हो, राइट? एमसीक्यू के अंदर आ सकते हैं इसके फुल फॉर्म, मोस्ट टाइम भी ये सारे इमेज के फॉर्मेट है, राइट? .bmp दैट मींस बिट मैप इमेज, .jpg मोस्ट कॉमनली यूज्ड एक्सटेंशन, हमने ऑलरेडी पता है जो भी हमारे मोबाइल फोन के अंदर इमेजेस होती है, हम जो भी इमेजेस यूज करते हैं उसका कॉमनली एक्सटेंशन है ये .jpg और .jpeg, जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप, राइट? .png पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स, .gif हमने ऑलरेडी देखा होगा वो 2 या 3 सेकंड का इमेजेस आता है, उसको रिपीटेडली वो एनिमेटेड होता रहता है, राइट? तो उसको हम gif बोलते हैं, ग्राफिकल इंटरचेंज फॉर्मेट. और लास्ट इज TIFF, that means tag image file format, right? MCQ के अंदर आते हैं student, most IMP, ये भी सारे आपको note में लिखने हैं, already मैंने last full form already list out किया है, आपको note में लिखना है, right? Last topic is image audio and video information is also represent as a digital format. Sorry, digital information is also represented as a digital information in a computer memory, right? Student, आप जो भी image होगी या audio होगा या फिर video file format होगी, जो भी file format आपके पास है, आप उसको computer के अंदर store करोगे, तो वो क्या करेगा? उसको converting करेगा उसकी language के अंदर, right? और उसके बाद ही आप computer की memory के अंदर उसको store कर पाओगे, right? The sound audio file have format like
.wav, that means wave form audio files. .mp3 most commonly used, हमें audio जब हम music सुनते हैं तो उसका extension है .mp3. Moving picture expert group most time पे MCQ के अंदर आ सकता है, right? .wma Windows Media Audio, it is a most popular video file format is .flv, that means flash video format. .avi, that means audio video interlevel, and .wmv Windows Media Video, and most commonly used is MP4 is the Moving Picture Expert Group, right? तो स्टूडेंट ये ऊपर की जो भी मैंने एक्सटेंशन बोला है वो ऑडियो फाइल फॉर्मेट है और नेक्स्ट सेकंड इज वीडियो फाइल फॉर्मेट राइट एक्सटेंशन एमसीक्यू के अंदर आ सकता है राइट नेक्स्ट इज ओके फुल फॉर्म ऑलरेडी लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बता दिया था ये फुल फॉर्म आपने ऑलरेडी नोट में राइट डाउन किया होगा राइट नेक्स्ट इज सिल ये फुल फॉर्म आपको ऑलरेडी नोट के अंदर लिखना है ये चैप्टर के अंदर इतने फुल फॉर्म आप सिर्फ याद रखोगे ना आपको आराम से 3 या 4 मार्क का ये चैप्टर का जो वेटेज है वो आपका जो वो आपका मार्क्स वो आपके एग्जाम के अंदर आ जाएगा राइट बट फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए राइट आंसर अमेरिकन स्टैंडर्ड कोड फॉर इंफॉर्मेशन इंटरचेंज राइट अमेरिकन नेशनल स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट EBCDIC एक्सटेंडेड बाइनरी कोडेड डेसिमल इंटरचेंज कोड राइट ये 3 फॉर्मेट है राइट हम जो भी कन्वर्जन करते हैं उसके रिगार्डिंग उन लोगों ने ANSI और बाइनरी डेसिमल कोडेड फॉर्म उन लोगों ने टेबल क्रिएट किया है राइट तो ये उसके बाद .bmp बिटमैप इमेज .jpg जॉइंट फोटोग्राफी एक्सपर्ट ग्रुप उसके बाद .png पोर्टेबल नेटवर्क ग्रुप उसके बाद .gif ग्राफिकल इंटरचेंज फॉर्मेट .tif टैग इमेज फाइल फॉर्मेट उसके बाद हमने ऑडियो वीडियो फाइल के देखा फर्स्ट वन इज .wav वेव फॉर्म ऑडियो फाइल फॉर्मेट उसके बाद .mp3 मोस्ट कॉमनली यूज्ड मूविंग पिक्चर्स एक्सपर्ट ग्रुप उसके बाद .wmv विंडोज मीडिया ऑडियो और उसके बाद हमने वीडियो फॉर्मेट देखा .flv फ्लैश वीडियो फॉर्मेट .avi that means audio video interlevel and .wmv that means Windows Media Audio and last is .mp4 most commonly uses right moving picture expert group right ये नोट में आपको राइट डाउन करना है मोस्ट टाइम पे एमसीक्यू है एमसीक्यू अंदर आ सकते हैं राइट सो स्टूडेंट हियर चैप्टर नंबर 4 इज ओवर राइट सो हम उसके एमसीक्यू देख लेते हैं टेक्स्ट बुक के फर्स्ट वन इज What is an alternative name of primary memory, right? Alternative name कौन सा है primary memory का? Volatile memory, right? Next is for what amount of time does the secondary memory retain its content, right? The answer is long term, right? Which of the following is the unit of computer memory? Computer memory का basic unit कौन सा है? The answer is bit. How many bits from byte? The answer is 8. मोस्ट टाइम एमसीक्यू ऑलरेडी मैंने स्टार्टिंग के चैप्टर में जो वो पोस्टर के वो आपको बोला था कि नोट में राइट डाउन करना है राइट तो मोस्ट टाइम एमसीक्यू एमसीक्यू अंदर आ सकता है स्टूडेंट व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज अ करेक्ट एग्जांपल ऑफ लिफो राइट लास्ट इन फर्स्ट इन लास्ट आउट द आंसर इज पिलो ऑफ अ पेपर ये टेक्स्ट बुक का एग्जांपल है राइट पिलो ऑफ अ पेपर बट लास्ट इन फर्स्ट आउट राइट 6 is which of the following mechanism is used cache content of EPROM right EPROM stands for erasable programmable read only memory right तो उसके लिए कहीं कौन सी टेक्नोलॉजी यूज होती है तो अल्ट्रा वायलेट लाइट राइट आप जो भी इंफॉर्मेशन उससे ही स्टोर कर पाओगे आपके डिवाइस के अंदर राइट व्हिच ऑफ द फॉलोइंग टाइप ऑफ मेमोरी इज यूज्ड टू यूज्ड बाय अ पेन ड्राइव तो पेन ड्राइव में कौन सी टेक्नोलॉजी यूज होती है कौन सी टाइप तो ऑलरेडी वो कैसा डिवाइस कैसा है आप उसमें कंटेंट डाल भी सकते हो आपका काम खत्म हो जाए फिनिश हो जाए उसके बाद आप वो डेटा को डिलीट करके दूसरा डेटा भी डाल सकते हो राइट तो इलेक्ट्रिकल इरेसेबल प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी राइट नेक्स्ट इज व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज अ स्मॉल एंड हाई स्पीड मेमोरी विद इन द कंप्यूटर कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट राइट द आंसर इज कैश मेमोरी Which of the following is not a secondary storage device?
सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस नहीं है, वो भी कैश मेमोरी है, राइट। विच ऑफ द फॉलोइंग नंबर सिस्टम इज मोस्ट सुटेबल फॉर अ बेसिक कंप्यूटर डेटा रिप्रेजेंट इन अ इनटू मशीन रिलायबल फॉर्म, राइट। तो सुटेबल लैंग्वेज कौन से है कंप्यूटर के रिगार्डिंग? बाइनरी, राइट। कंप्यूटर वही लैंग्वेज समझता है, राइट। नेक्स्ट इज विच ऑफ द फॉलोइंग नंबर सिस्टम हैज टू सिंबल 0 एंड 1? द आंसर इज बाइनरी, राइट। Which of the following method is used to represent an integer number into a computer memory? All of those integer number को आप अगर computer के अंदर convert करना है, store करना है, तो ये तीनों method से आप उसको store कर सकते हो computer memory के अंदर। Which of the following method is used to represent character into a computer memory? Right? All of those ASCII, E, B, C, D, I, C and Unicode, right? So student, यहाँ पे हमारा MCQ भी complete हो चुका है, right? So student, hope you are understood all the topics, right? So please contact me if you query regarding over this topic, right? See you in the next session, student. Have a nice day.